अपना अपना काम करा लक्ष्मीधर दास अनुशीलनी। प्रश्न एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर मौखिक रूप से बताइए आय आदमी को कहा जरूरी काम था टू जल्दी से काम निपटाने के लिए आदमी ने क्या किया थ्री आदमी ने गले में क्या लपेट लिया फोर उगता हुआ सूरज कैसा था वी हवा और सूरज ने किससे पूछने को सोचा Six, हमें सोचने के लिए क्या चाहिए अनुशीलनी आदमी ने क्या सोचा उत्तर आदमी को पास वाले गांव में जरूरी काम था वह फौरन घर से निकल पड़ा उसने सोचा कि अभी मौसम अच्छा है जल्दी से काम निपटा लूंगा वह तेजी से डग भरता हुआ चलने लगा उसने क्या पहना था उत्तर उसने कमरे में धोती बांध ली एक कुर्ता पहन लिया और गले में गमछा लपेट लिया सूर्य और हवा में क्यों झगड़ा हुआ सूरज और हवा इन दोनों में से कौन बड़ा है और कौन अच्छा है इस बात पर आपस में झगड़ा हुआ सूरज ने हवा से क्या कहा उत्तर सूरज ने हवा से बोला बहन तुम्हारी तो ठाट निराली है कभी रुक रुक कर चलती हो तो कभी तेज कभी एकदम सन। बोलो तो सबको तुम क्यों परेशान करती हो उत्तर पथिक ने दोनों की बातें सुनी उसने बोला पहले तुम अपनी अपनी औकात समझो इस दुनिया में कोई बड़ा या छोटा नहीं है बोलो मेरा पांव बड़ा है कि सिर चलने के लिए पांव चाहिए और सोचने को सिर इनमें कौन छोटा और कौन बड़ा है झगड़ा छोड़िए दुनिया को और मुझको न सताओ दुनिया में वह सबसे अच्छा और बड़ा है जो कभी किसी को न सताए हमें क्या करना चाहिए उत्तर हमें अपने औकात समझें आपस में झगड़ा न करें और अपना अपना काम करें हरें दुनिया में किसी को न सताना चाहिए प्रश्न 2 निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए आए आदमी ने क्या सोचा टू उसने क्या पहना था थ्री सूरज और हवा में क्यों झगड़ा हुआ फोर सूरज ने हवा से क्या कहा We, पथिक ने उन्हें क्या क्या उत्तर दिया? Six, हमें क्या करना चाहिए? कहां जा रहा था वो आदमी एक पास वाले गांव में जा रहा था वह किसे देखकर खुश हुआ उत्तर वह मंद पवन और पूरब से उगता लाल सूरज को देखकर बड़ा खुश हुआ कौन इ झगड़ा सुन रहा था उत्तर पथिक झगड़ा सुन रहा था गुस्से में हवा की हालत कैसी हो रही थी उत्तर गुस्से में हवा की हालत सनसना हो रही थी तैश में आकर सूरज कैसा हो गया उत्तर तैश में आकर सूरज गर्म हो गया वे पथिक से क्या पूछते हैं उत्तर वे पथिक से यह पूछते हैं कि इन दोनों में से कौन बड़ा और अच्छा है कौन सबसे अच्छा होता है? उत्तर किसी को न सताने वाला ही सबसे अच्छा होता है प्रश्न तीन इन प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए आदमी कहा जा रहा था टू वह किसे देखकर खुश हुआ थ्री कौन झगड़ा सुन रहा था फोर गुस्से में हवा की हालत कैसी हो रही थी वी, तैश में आकर सूरज कैसा हो गया सिक्स वे पथिक से क्या पूछते हैं सेवन कौन सबसे अच्छा होता है प्रश्न चार कोष्ठक में से सही शब्द चुनकर भरिए आपस में दुनिया सिर सुहाना सा लाल लाल सा टू सूरज और हवा डैश झगड़ रहे थे थ्री डैश सा सूरज का गोला फोर इतना तपते हो कि डैश तप जाती है वी पथिक ने कहा तुम अपनी अपनी डैश समझो कोष्ठक में से सही शब्द चुनकर भरिए आपस में दुनिया सिर सुहाना सा, लाल सुहान -लाल सात थ्री सुहाना सा सबेरा। सूरज और हवा आपस में झगड़ रहे थे लाल, -लाल सूरज का गोला। इतना तपते हो कि दुनिया तप जाती है पथिक ने कहा तुम अपनी अपनी औकात समझो चलने के लिए पांव चाहिए और सोचने को सिर भाषा कार्य मंदिया की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं जैसे लाल सूरज सूरज संज्ञा है लाल की विशेषता बताता है प्रश्न पांच नीचे कुछ विशेषण और कुछ संज्ञाएं एक साथ आई हैं। उन्हें अलग अलग कीजिए अच्छी हवा काफी खुशी मंद पवन अपना काम थोड़ी दूर लाल गोला भाषा कार्य संज्ञा की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं जैसे लाल सूरज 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 संज्ञा है लाल उसकी विशेषता बताता है सौर नीच कुछ विशेषण और कुछ संज्ञाएं एक साथ आए हैं उन्होंने अलग अलग कीजिए अच्छी हवा काफी खुश मंद पवन अपना काम थोड़ी दूर लाल गोला वो शब्दों विशेषण संज्या अच्छी हवा अच्छी हवा काफी खुश काफी खुश मंद पवन मंद पवन अपना काम अपना काम थोड़ी दूर थोड़ी दूर लाल गोला लाल गोला प्रश्न छतंभ के शब्दों का स्तंभ के पर्यायवाची शब्दों के साथ मिलान कीजिए कत जरूरी काफी निराली औकात खर, योग्यता, आश्चर्यजनक बहुत आवश्यक गुस्सा फंड कस्तंभ के शब्दों को खस्तंभ के पर्यायवाची शब्दों के साथ मिलान कीजिए खतेश जरूरी काफी निराली औकात योग्यता आश्चर्यजनक बहुत आवश्यक गुस्सा उत्तर तैश गुस्सा जरूरी आवश्यक औकात योग्यता निराली आश्चर्यजनक काफी बहुत से प्रश्न सात निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए तैश परेशान दुनिया काफी निराली औकात खुश निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग कीजिए तैश परेशान दुनिया काफी निराली औकात खुश उत्तेशा जाने अनजाने किसी के उत्तेश होना बुरा है परेशान राम आज तुम क्यों इतना परेशान देख रहे हो दुनिया इस दुनिया हमारे लिए बड़ी अजीब है काफी मैं इतना सुंदर मौसम देखकर काफी खुशी हुई निराली थादुप हमारा देश सबसे प्यारा और निराली है औकात खानपन पहले अपनी औकात देखो बाद में हमारे साथ बात करना अच्छा होगा खुश मोहन, उसका प्यारे मित्र को देखकर बड़ा खुश हुआ प्रश्न आठ निम्नलिखित शब्दों की मात्रागत अशुद्धियों को सुधार कर लिखिए सूरज शास परेशान खुश आपके लिए काम आप ऐसा एक चित्र बनाइए जिसमें छात्रों को मिलजुल कर सामूहिक सफाई जैसे सामाजिक कार्य करते हुए दिखाया गया हो फुटबॉल मैच के सभ्य एक दल के खिलाड़ा मिलजुलक बल से क्या असुविधा आता है इस पर कक्षा में चर्चा कीजिए निम्नलिखित शब्दों की मात्रागत अशुद्धियों को सुधार कर लिखिए सूरज शांस परेशान तुम खुश उत्तर सूरज सांस परेशान तुम खुश क्या आप जानते हैं एक आ कम आदि ध्वनिया है उनके दो रूप हैं उच्चरित रूप ध्वनि लिखित रूप वर्ण दो एक या अनेक ध्वनियों का उच्चारण करने से शब्द बनता है शब्द का अर्थ होता है तीन अनेक शब्दों को एक साथ बोलने से वाक्य बनता है वाक्य का निश्चित अर्थ होता है वाक्य के दो अंग हैं एक कर्ता राम दो क्रिया जाता है चार कर्ता के एक लिंग पुनलिंग राम जाता है स्त्रीलिंग सीता जाती है दो वचन है, एक वचन एक लड़का जाता है बहुवचन दो लड़के जाते हैं तीन पुरुषा उत्तम मैं हम, मध्यम तू तु, तुम आप अन्य वह वे विशेष पांच हिंदी में कर्ता के लिंग वचन और पुरुष के अनुसार क्रिया बनती है